गुड मॉर्निंग। वाओ, ये देखो, ये कैसा ट्रेन है। नो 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 नो। ओ, स्पाइडरमैन इसके नीचे। वाओ, ये देखो, ये क्या है? ट्रेन का और एक डब्बा हो सकता है। ये देखो, ओए रुक जा रुक जा रुक जा। ओके। और ये देखो, और एक स्पाइडरमैन इसके नीचे। वाओ, और एक डब्बा। ओके। और इसके नीचे देखते। ओ नो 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 नो। ये देखो गाइस, और एक मिल गया। वाओ, ये देखो। वाओ। ओए, ओए हो, ओके। इसको इन दोनों को भी दे देते हैं। हे हे। ओ हो। वाओ, ये देखो। ओ नो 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 नो। वाओ, ये देखो, ये कैसा ट्रेन है? इतना लंबा, 9 तक। यहाँ पर कुछ है गाइस, मैं आपको दिखाऊंगा। वाओ, ये देखो रोड। ओ, ये तो सीएनजी हो सकता है। वाओ, सीएनजी ऑटो रिक्शा। वेरी अमेजिंग, वेरी नाइस यार। ये देखो रोड, और यहाँ पर भी कुछ है। सब्सक्राइब करो यार, इस चैनल को सब्सक्राइब करो। बेबी, तुम्हें हम वहाँ रखेंगे। वाओ। और यहाँ पर। वाओ। ओ नो नो नो, डायनासोर इसको खा लेगा, ये देखो। वाह हो। यहाँ पर भी कुछ है। ओ, हैं, हल्क। वाओ। ओके। ओ हो। और यहाँ पर रोड को हम कंप्लीट करेंगे। वाओ, एग। ये कहाँ से? ओ, और एक एग। 3। ओके। ओ नो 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 नो। स्नेक। ओ, वाओ, ये देखो। ओके। और यहाँ पर देखते हैं। येलो कलर। ओ, रूलर। ओ, ये से ऐसे करते हैं काम यहाँ पर। वाओ, बुलडोजर जैसे भी। ओके। तो चलो जेसीबी से इस रोड को क्लीन करते हैं ऐसे। ओ, अब इन दोनों को। ओके। तुम भी जाओ, यहाँ से जाओ। ओके। तुम दोनों को भी वहाँ छोड़ते हैं। पूम, पूम। ओ देखो, रोड हो गया। वाओ, ये देखो, अब सीएनजी आएगा। आजा। वाओ। और यहाँ पर देखते हैं कुछ। वाओ, ये देखो, चाका है, और एक है। वाओ, ये क्या हो सकता है? चलो इसको उठाते हैं यहाँ से। हाँ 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 हाँ। वाओ। ओ, ये तो ट्रक। और जू ट्रक ये खुल गया। नो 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 नो। ओके। और इसको भी वहाँ रखते हैं, और इसको भी वहाँ रखो। और चलो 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 गाइस, सब्सक्राइब कर दो, जल्दी सब्सक्राइब करो इस चैनल। ये देखो, इसको भी हेल्प करना पड़ेगा हमें। यहाँ पर क्या है? वाओ, व्हाइट कलर। हो। वो पक्षी। वेरी नाइस, व्हाइट कलर। वाओ, मार्बल। ओके, इसको वहाँ छोड़ते हैं। वाओ। ओ हो, ये देखो। तू का ये सब का? नो नो। ओ, पक्षी का बच्चा। अरे यार, तुम पेड़ में क्यों ऐसे रुको? नो नो नो, ऐसे रुको। और स्नैक, यहाँ पर कुछ है गाइस, चलो देखते हैं। ओ, यहाँ पर तो है। शायद कुछ हो सकता है, ये बहुत बड़ा है। वाओ, पिंक कलर और व्हाइट कलर का ये इतना सारा। ओ, वाओ। ओ नो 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 नो, यहाँ पर नीचे कुछ है, चलो इसको उठाते हैं। वाओ। ओ हो, इसको वहाँ रखो, इसको भी रखो, और इसको भी रखो। हो हाय, घर को ऐसे करो। और यहाँ पर गाइस कुछ है। वाओ। ओ नो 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 नो, मिट्टी के अंदर ये सब क्या है यार? ये तो ट्रैक्टर हो सकता है। हो, ट्रैक्टर। ओके, तो अब इसको हेल्प कर देते हैं, बाद में हम ट्रैक्टर देखेंगे। वाओ, काओ। ओके, अब चलो ट्रैक्टर को। वाओ, लोड हो गया यार, ये देखो। और यहाँ पर कुछ है। हाँ। वाओ, स्पाइडरमैन। ओ, इसको वहाँ रखो, और चलो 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 चलो। ओ, गिर गया गिर गया। क्यों गिरते हो यार? उठा देते हैं। ओके। और यहाँ पर पिंक कलर में।
फू ये क्या है गाइस, कमेंट करो। आप बताओ, मैं नहीं बताऊंगा। यहाँ पर ओ मछली। ओके, इसको भी रखो वहां पर। और ट्रैक्टर लोड हो चुका है और हमें नहीं चाहिए। ओ हो, ये देखो फिर से डॉल मिल गया। ओके, डॉल को वहां घुसा देते हैं और यहाँ से चलो आगे, चलो आगे, चलो। और कुछ फिर से गिर गया, लेकिन यहाँ पर कुछ है गाइस। ये देखो, इसको भी हमने उठा दिया। हमारा ट्रैक्टर पूरा लोड हो चुका है और कुछ नहीं है। ओ, इसका सर नहीं है, ये क्या है गाइस? हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को जल्दी लाइक कर दो और एक अच्छा सा कमेंट कर देना वीडियो के नीचे। तो सब्सक्राइब मारो यार, जल्दी सब्सक्राइब करो इस चैनल को। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब। बाय।